हरियाणा की पंचायत में आप सबने मेरा राम राम और आपके साथ मैं हूं आयुष चित्रांश। पंचायत में आज हम चर्चा करेंगे विद्यार्थियों के लिए लीगल एजुकेशन के साथ साथ मॉरल एजुकेशन की और राष्ट्रवाद की शिक्षा कितनी जरूरी है। नैतिक शिक्षा मनुष्य के जीवन में बहुत आवश्यक है और इसलिए सभी धर्म ग्रंथों के उद्देश्य मनुष्य के अंदर नैतिक गुणों को विकसित करना ही रहे हैं। एक बच्चे को बहुत पहले ही घर वालों के द्वारा नैतिक मूल्यों से अवगत करवा दिया जाता है और जैसे जैसे उसकी शिक्षा का स्तर बढ़ता जाता है उसके मूल्यों में विस्तार होना आवश्यक हो जाता है और यही मूल्य उसे यह सिखाते हैं कि उसे समाज में बड़ों के साथ, अपने मित्रों के साथ और अन्य लोगों के साथ व्यवहार आखिर कैसे करना चाहिए। अगर एक देश का विद्यार्थी नैतिक मूल्यों से रहित होगा तो उस देश का कभी विकास नहीं हो सकता। लेकिन विडंबना यह है कि ये नैतिक मूल्य हमारे जीवन से धुंधले होते जा रहे हैं। हमारी शिक्षा प्रणाली से नैतिक मूल्यों का पतन हो रहा है। चोरी, डकैती, हत्याएं, धोखाधड़ी, जालसाजी जैसी घटनाएं नैतिक मूल्यों में आई कमी का ही परिणाम हैं। और शायद यही वजह है कि सीएम मनोहर लाल भी अब यह कह रहे हैं कि आज देश को राष्ट्रवाद और नैतिक शिक्षा की जरूरत है। चर्चा इसी पर करेंगे कि क्या वाकई आज युवाओं में राष्ट्रवाद और नैतिक मूल्यों का हनन हो रहा है। तो सोनीपत में मुख्यमंत्री मनोहर लाल छोटू राम यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के 29वें राज्य स्तरीय लीगल लिटरेसी कार्यक्रम में शिरकत करने के मौके पर पहुंचे थे और इसी मौके पर सीएम ने यह कहा कि स्कूलों में लीगल एजुकेशन के साथ साथ मॉरल एजुकेशन, राष्ट्रवाद की शिक्षा भी विद्यार्थियों के लिए बेहद जरूरी है। आजकल युवा शिक्षा लेकर अच्छे डॉक्टर, इंजीनियर और टीचर बन जाते हैं। काफी कुछ ये तस्वीरें जिम्मेदारी निभाते हैं, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि पैसे कमाने के बीच लोग अपने नैतिक मूल्यों और राष्ट्रवाद की भावनाओं से दूर होते जाते हैं। आज के राहुल गांधी जी हर एक के जीवन में नैतिक मूल्यों की आवश्यकता है। चाहे घर हो, समाज हो, शिक्षा हो, सभी को नैतिक मूल्यों को अपनाने की जरूरत है। और शायद यही वजह है कि सीएम मनोहर लाल कह रहे हैं कि आज देश को राष्ट्रवाद और नैतिक शिक्षा की जरूरत है। उनकी माने तो आज देश में नैतिक शिक्षा और राष्ट्रवाद शिक्षा की कमी है। कि राइट्स के साथ साथ हमें कुछ कर्तव्यों की शिक्षा भी देनी चाहिए, अधिकारों के साथ कर्तव्य की शिक्षा। और मैं शिक्षा का अगर एक शब्द में ऐसे मन में बैठे बैठे शब्द आया तो उस शब्द को मैं कहूंगा लेमन एजुकेशन। अब ये लेमन एजुकेशन क्या होगी? लेमन, LE फॉर लीगल, लीगल एजुकेशन, एंड दैट वुड क्रिएट अ सेंस ऑफ राइट्स इन द इन द सिटीजन और इन द सोसाइटी। लेकिन जो बाकी MON है, ये राइट्स नहीं, ये कर्तव्यों का पालन कराएगी। MO से मॉरल एजुकेशन। मॉरल एजुकेशन की बहुत बड़ी जरूरत है। अगर हम मॉरल एजुकेशन देंगे तो निश्चित रूप से विवाद कम होंगे, समाज में लोगों के झगड़े घटेंगे। ये अलग बात है, उसके कारण से लिटिगेशन कम होगा तो कहीं ऐसा खतरा नहीं होना चाहिए हम लोगों को कि भी कोर्ट्स का काम कम हो जाएगा। काम कम हो जाएगा तो अच्छी बात है। अगर मॉरल एजुकेशन देते हैं तो समाज के अंदर एक स्थायित्व आएगा, एक शांति आएगी, एक संतुलन बैठेगा। मॉरल एजुकेशन और मॉरल एजुकेशन के साथ लेमन का लास्ट लेटर स्टैंड्स फॉर नेशनलिज्म, कि नेशनलिज्म की शिक्षा भी बहुत जरूरी है। ये नहीं लगता देश की जनता में भाव जब तक राष्ट्रवाद का नहीं आएगा, राष्ट्रीयता मन में नहीं आएगी, तो फिर आत्म केंद्र हो करके एक छोटी सोच के साथ मनुष्य जिएगा कि मुझे अपना भला करना है। सोशल इंस्टिंक्ट जब तक लोगों में नहीं आएगी तब तक समाज का सह-अस्तित्व ये बड़ा खतरे में है। इसके साथ ही सीएम ने कहा कि कानून की शिक्षा होना भी जरूरी है। कानूनी शिक्षा अधिकार और कर्तव्य दोनों का बोध कराती है, क्योंकि कानून ही एक ऐसी चीज है जो गरीब से गरीब व्यक्ति को भी मुख्य बिंदु मिलाकर खड़ा करता है और कानून की मदद से गरीब व्यक्ति को भी न्याय मिलता है। सीएम ने कहा कि आज लोग अधिकारों की बात करते हैं लेकिन कर्तव्यों की बहुत कम बात करते हैं। तो इस लेवल एजुकेशन के माध्यम से अधिकारों की शिक्षा देनी है, ऐसा नहीं कि नहीं देनी है। कि ऐसा ना हो कि किसी व्यक्ति को या किसी समूह को कोई एक्सप्लॉइट करता है, उसका शोषण करता रहे। उसका शोषण या एक्सप्लॉइटेशन नहीं होना चाहिए।
गरीब को, कमजोर को उसकी लीगल शिक्षा के कारण से वो अपने आप को मुख्यधारा में ला सकता है, वो लड़ाई लड़ सकता है, वो अधिकारों को ले सकता है। लेकिन एक लेवल के ऊपर आने के बाद सब अधिकारों के पीछे लगे रहेंगे तो फिर कर्तव्यों का पालन कोई नहीं करेगा। दरअसल सीएम मनोहर लाल सोनीपत की दीनबंधु छोटूराम यूनिवर्सिटी में हरियाणा राज्य प्राधिकरण की तरफ से आयोजित विद्यार्थी कानूनी साक्षरता मिशन के वार्षिक उत्सव में शिरकत करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए ये बातें कही। साथ ही इस दौरान उन्होंने हरियाणा राज्य प्राधिकरण द्वारा चलाए गए मिशन की प्रशंसा की और कहा कि आज हरियाणा सरकार भी पूरी पारदर्शिता के साथ काम कर रही है। इसके साथ ही उन्होंने कार्यक्रम में पहुंचे प्रदेश भर में आयोजित कई प्रतियोगिताओं में विजेता बच्चों को भी सम्मानित किया। सोनीपत से दीपक शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्यूज हरियाणा। तो चलिए, ये रिपोर्ट दिखाने का हमको आ रहा मकसद सिर्फ यह था कि आप समझ लें कि दरअसल मुख्यमंत्री ने किन बातों का जो जिक्र है वो किया है। जो सवाल मुख्यमंत्री की तरफ से उठाया गया वो भी बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि लीगल एजुकेशन तो आवश्यक है, लेकिन उसके साथ मॉरल एजुकेशन की भी बहुत ज्यादा आवश्यकता। हम अपने मूल अधिकारों को तो जानते हैं, लेकिन मूल कर्तव्यों से भटकते जा रहे हैं, और उसकी वजह उन्होंने यही बताई कि मॉरल एजुकेशन की दरअसल कमी है। तो सवाल यह है कि क्या मॉरल एजुकेशन से जो ये स्थितियां हैं वो सुधारी जा सकती हैं, और इसकी आवश्यकता कितनी, आज हरियाणा की पंचायत में इसी में चर्चा करेंगे। दो मेहमान फिलहाल मेरे साथ मौजूद हैं, मैं उनका परिचय आपसे सबसे पहले करवा देता हूं। रेणु भाटिया जी हमारे साथ मौजूद हैं, प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी की, बहुत स्वागत रेणु भाटिया जी आपका। और अरविंद भारद्वाज जी हमारे साथ मौजूद हैं, जननायक जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, बहुत स्वागत अरविंद भारद्वाज जी आपका भी। शुरुआत रेणु जी आपसे ही करते हैं। मुख्यमंत्री जी जो बात कह रहे थे कि लीगल के साथ साथ मॉरल एजुकेशन जरूरी, मूल अधिकार तो हम जानते हैं, लेकिन मूल कर्तव्यों के बारे में शायद किसी को ज्ञान नहीं, कैसे समझा जाए इसको? देखिए आयुष, जब हम अधिकारों की बात करते हैं तो कर्तव्य अपने आप हमारे अंदर उन चीज का कर्तव्यों का उत्पाद होना बहुत जरूरी है। अगर हम कहते हैं कि हमें इस चीज की आवश्यकता है, तो आप उस चीज का ध्यान कैसे रखोगे, उस चीज को बढ़ाओगे कैसे, ये एक सोच होना बेसिक समय से जरूरी है। मुझे याद आती है अपनी पढ़ाई, शायद जैसे अभी आपने कहा भी कि एक धुंधली होती जा रही है जो तस्वीर, वो मुझे ध्यान आती है। हम छोटे होते हुआ करते थे तो स्कूल में मॉरल साइंस की एक किताब होती थी, और बिल्कुल पढ़ते थे, और उसमें हर रोज एक नई कहानी या इवन प्रेयर में एक लाइन ऐसी होती थी जो पूरे दिन का आपका एक सबक होता था, जिसको आप पूरे दिन अपने ऊपर अपनाते थे, फॉलो करते थे उसको। तो ये तस्वीर धुंधली वाकई होती जा रही है। पिछले अगर आप ज्यादा नहीं तो मैं 25-30 वर्षों के बीच का अगर मैं समय आपको गिनवाऊं, तो इन 25-30 वर्षों में धीरे धीरे करके सेल्फ जो है अपने ऊपर सेल्फ डिपेंडेंट लोग होना शुरू हो गए, अपनी तरफ ज्यादा आकर्षित, परंतु समाज को छोड़ते जा रहे हैं। जब आप अपने ऊपर सिर्फ फोकस करेंगे, अपना ही अपना सोचेंगे, तो आप समाज को दूर करते जाएंगे और समाज से पिछड़ते जाएंगे। तो एक गैप बन जाएगा आपके और समाज के बीच में, क्योंकि आप सिर्फ अपना स्वार्थ सोचने लग पड़ते हैं। तो ये मॉरल साइंस जो सब्जेक्ट हुआ करता था, वो इसीलिए इम्पॉर्टेंट था कि आप बेसिक बचपन से ही आपकी जो नींव है वो समाज के प्रति एक अच्छे दृष्टिकोण की बनती थी, समाज के प्रति समाज का उत्थान करने की सोच से बनती थी। और आज पतन किस तरह से हो रहा है समाज का, आप और हम इस बात के ऊपर शायद अक्सर इन्हीं चीजों के ऊपर डिबेट अब होनी शुरू हो गई है कि किस किस तरीके से समाज का पतन हो रहा है, कितनी जो है बेईमानी हो गई है। एक इंसान अपने परिवार में भी भाई भाई के साथ बेईमानी की चालें चलने लग गया। तो मॉरल साइंस और लीगल साइंस दोनों होना बहुत आवश्यक है, बहुत आवश्यक। ठीक है, दो और मेहमान मैं ऐसा जोड़ रहा हूं, उनका भी परिचय मैं बहुत जल्दी से करवा देता हूं। रणबीर लोहान जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं इंडियन नेशनल लोकदल के। रणबीर लोहान जी बहुत स्वागत आपका। अजय शुक्ला जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, चीफ एडिटर मल्टीमीडिया हैं। अजय जी आपका भी बहुत स्वागत है। आपके पास आ जाता हूं अरविंद भारद्वाज जी। देखिए, रेणु भाटिया जी जो बात कर रही थी और मुख्यमंत्री की भी बातों को आपने सुना है, कैसे देख पा रहे हैं? आपका कमेंट चाह रहा हूं मैं इसके ऊपर। आयुष जी, मुझे लगता है कि नैतिकता सिर्फ किताबों से सीखने की चीज नहीं है, क्योंकि नैतिकता को सिर्फ किताबों में पढ़ाया जा सकता है, उसे सिखाया नहीं जा सकता। उसके लिए जरूरी है संस्कार और माहौल की, किस माहौल में हम रह रहे हैं उस माहौल का हम पे बहुत फर्क पड़ता है। कैसे हमारे संस्कार हैं, हमारे माँ बाप के, हमारे बड़े भाई बहन के, हमारे रिश्तेदारों के, उन्होंने हमें क्या सिखाया, माताओं का, बहनों के साथ हमारा व्यवहार कैसा रहा। तो ये एक आत्मसात करने की चीज है नैतिकता, ये सिर्फ किताबों से आने वाली नहीं है। ठीक है, कोशिश प्रयास जरूर किताबों से भी सिखाने का किया जाता है, परंतु उसके आगे भी बहुत कुछ करने की जरूरत है।
पर ताजुब इस बात का है कि नैतिकता की दुहाई दे कौन रहा है। सबसे बड़ी बात आज सोचने वाली ये है, मुझे एक वाकया याद आता है, कहीं किताब में मैंने पढ़ा था, महात्मा गांधी जी से एक बुजुर्ग आदमी गया अपने बेटे को लेकर और उन्होंने कहा कि आपको ये बहुत मानता है, आप इसे कह दीजिए गुड़ खाने से मना कर दीजिए, ये गुड़ खाना बंद कर देगा। तो गांधी जी ने कहा 1 हफ्ते बाद आइए। जब 1 हफ्ते बाद वो आया तो गांधी जी ने उससे कहा बेटा गुड़ मत खाओ, उसने बंद कर दिया। तो उस बुजुर्ग ने पूछा आप पहले क्यों नहीं कहा? तो उन्होंने कहा कि मैं खुद गुड़ खाता था तो मैं कैसे कहता, पहले मैंने खुद छोड़ा जब मैंने इसे बताया। तो जब खट्टर साहब आज ये शिक्षा जो दे रहे हैं नैतिकता की, पहले बाबूजी आप ये बताइए कि आपने खुद क्या सीखा इस उम्र में आके, एक बुजुर्ग होकर आप अपने देश की बेटियों के बारे में कैसे कैसे शब्द आपने बोले। ये पूरा देश देख रहा है, आज पूरे देश में चर्चा का विषय है कि आपने अपने देश की बेटी, कश्मीर की बेटी, जिन्हें अपना देश का हिस्सा, अटूट हिस्सा हमने बनाने का काम किया, मानने का काम किया, उनके बारे में कितने हल्के शब्द आपने बोले। ये आपकी संकीर्ण जो सोच है उसको जाहिर करता है। आप कहते हैं कि कश्मीर से लड़कियां ला सकते हैं, अब बिहार से लड़की लाने की जरूरत नहीं है शादी के लिए, अब कश्मीर से लड़कियां ला सकते हैं। साहब ये क्या भाषा थी और कैसी मान सकता है मुख्यमंत्री जैसे ओहदे और पद पर होकर? मैं टोकूंगी, आपने उनकी बात को समझा नहीं है। नहीं, समझने की जरूरत मुझे नहीं है। जो देखिए बुजुर्ग व्यक्ति को है जो 60 साल से ऊपर होकर भी कश्मीर की बात वो इस तरह से व्यक्त करते हैं, आपने उनकी बात जब आप सुन लेते उसके बाद उन्होंने जिस संदर्भ में ये बात कही आपने उसके मायने ही बदल दिए। देखिए कश्मीर की बेटियों के लिए उन्होंने जो कहा, उन्होंने अधिकारों को मद्देनजर रखते हुए कहा है, क्योंकि कश्मीर की बेटियां जो वहां से यहां ब्याह जाती थी, उनका वहां की जायदाद पर, वहां की जमीन पर, वहां के कई अधिकार छिन जाते थे और छिन गए थे। तो इसीलिए उन्होंने इस बात को कहा कि अब कश्मीर की बेटी हम यहां ला सकते हैं, ब्याही जा सकती है। आपने उन शब्दों को गलत उनमें किया। क्यों कहा कश्मीर के बेटे, क्यों नहीं कहा? नहीं, आप ये क्यों नहीं कहते हम अपनी लड़कियां कश्मीर में ब्याह देंगे? क्योंकि देखो अरविंद, लड़कियों को हक मिल चुका था, मैं आपकी जानकारी दे दूं, सुप्रीम कोर्ट ने हक दे दिया था, उनके बच्चों को नहीं था। दूसरी बात रेणु जी, अरविंद मैं आपको इधर टोकूंगी, मैं आपकी बात को काटूंगी। मैं उस विषय पर नहीं जा रहा। मैं कश्मीर की बेटी स्वयं हूं अरविंद, आप जानते हैं मैं स्वयं कश्मीर की बेटी हूं, और आप बार बार ये कह रहे हैं कि किस तरह से अधिकार, कहीं पर भी अधिकार नहीं मिला था। ठीक है, नहीं अधिकारों से वंचित थी, थोड़ा सा अधिकारों से वंचित थी वहां की बेटियां। ठीक है, आप खुद तो नैतिकता का, और एक मिनट आप महिला आयोग की सदस्य को गलत लिया है, आप महिला आयोग की सदस्य मेरा टोकना, क्या आपको नोटिस नहीं देना चाहिए खट्टर साहब को? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। पूरा देश आवाज उठा रहा है। अगर उठाएंगे रणबीर लोहान जी, ठीक है, थोड़ा सा बात आते हैं सारों प्रत्यारोप से। रणबीर लोहान जी, बिल्कुल ठीक है, खट्टर जी ने जिन शब्दों का प्रयोग किया, रणबीर लोहान जी, मतलब सहमत है जो उन्होंने कहा? रणबीर लोहान जी, ठीक है, उन्होंने जिस बारे में बात कही आप उस बात को उलट कर रहे हैं। उन्होंने ठीक है, थोड़ा सा बात करते हैं। ठीक है सर, एक सेकंड, बिहार की बेटियों के बारे में कहा था, बिहार से लड़कियां लाके शादी करा। ठीक है, अब बिहार से लाने की जरूरत नहीं है, अब तो कश्मीर से ले आएंगे। रणबीर लोहान जी, क्या कोई रणबीर लोहान जी, ठीक है, क्या ठीक है, लड़कियां आ जाएंगी? ठीक है, नहीं, आपने रणबीर लोहान जी, ठीक है, एक सेकंड, महिला, ठीक है, हो गया। बिल्कुल सहमत नहीं होना चाहिए, आपको तो विरोध करना चाहिए। नहीं, गलत बात होती तो कभी ना सहमत होती। गलत क्यों लगेगी? बात को गलत, आप बात को गलत लेंगे। अब महिला आयोग कहां गया? नहीं, आप बात के मायने बदलेंगे तो कैसे सहमत होंगे? बिल्कुल नहीं, ठीक है, खट्टर साहब ने कभी इस तरह के शब्दों का रणबीर लोहान जी, रणबीर लोहान जी, मॉरल एजुकेशन की जरूरत है लीगल एजुकेशन के साथ। आपको बात के मायने बदले हैं। ठीक है मैडम, एक सेकंड। हाँ, रणबीर लोहान जी, पहले सोच बदले वो अपनी। हाँ जी, फिर से पूछ लीजिए, आवाज नहीं आ रही आपकी। रणबीर जी, मेरा सवाल यही है कि आज खट्टर ने जो बात, आयुष फिर से क्वेश्चन पूछ लीजिए। मैं यही पूछ रहा हूं आपसे कि लीगल एजुकेशन के साथ मॉरल एजुकेशन की भी बात मुख्यमंत्री मनोहर लाल कर रहे हैं, आपका कमेंट चाह रहा हूं सर। देखिए आयुष जी, बात बहुत बढ़िया कही उन्होंने, लेकिन सबसे पहले मैं सीएम साहब को यह कहना चाहूंगा कि वो खुद और उनके अपने मंत्री इस मोरल एजुकेशन पे और लीगल एजुकेशन पे खुद काम करें, और अपने मंत्रियों को, एमएलएज को, और खुद चीफ मिनिस्टर जी इसके ऊपर खरा उतरे, क्योंकि आज पूरे हरियाणा के अंदर भ्रष्टाचार बहुत ज्यादा फैल गया 5 साल के अंदर। और जिस तरीके से वो हर स्टेज पे जाकर के एक अक्कड़पन से, और एक जिस तरीके से उनका अहंकार आ गया
ये लोकसभा में मोदी जी की दोबारा सरकार आने के बाद के अनाप शनाप बयान देना, जैसे मेरे भाई ने कहा कि कश्मीर के बेटियों के बारे में भी उन्होंने बोला, इस सरकार आने से पहले धनखड़ जी ने बिहार की बेटियों के बारे में बोला। ये ठीक कह रहे हैं भाई साहब कि भाई हम अपनी बेटियों के बारे में कभी नहीं बोलते कि हमारी बेटियां भी उस स्टेट में शादी कर सकती हैं। अगर इस तरह की भाषा ये बोले तो फिर इनका हिंदू और मुसलमान की टकराव हो जाता है। जैसे हरियाणा के अंदर इन्होंने भाईचारा खत्म कर दिया, ठीक उसी तरीके से ये इस देश को दो तरह की नजरों से देखते हैं। इसलिए सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा आयुष जी कि मोरल एजुकेशन और लीगल एजुकेशन दोनों के इस जो कैबिनेट की मंत्रालय है, जो चीफ मिनिस्टर जी हैं, इन सबसे पहले तो इन्हीं को जरूरत है, ताकि ये शिक्षित होंगे तो बच्चों को शिक्षित करेंगे। आज हरियाणा के अंदर जो हमारे बच्चे हैं वो शिक्षित नहीं है, अच्छी शिक्षा की जरूरत है उनको। मोरल एजुकेशन और लीगल एजुकेशन की तो बहुत ज्यादा जरूरत है, लेकिन ये 1 महीना 1.5 महीना जब इलेक्शन का रह गया तब इनको मोरल एजुकेशन और लीगल एजुकेशन याद आया। ठीक है, क्या 1 महीने में 1.5 महीने में अजय शुक्ला जी, ठीक है, मोरल और लीगल एजुकेशन दे पाएंगे ये लोग? इन्होंने शिक्षा का बजट नहीं बढ़ाया। ठीक है, अजय जी कैसे देख रहे हैं मुख्यमंत्री के इस स्टेटमेंट को, जब वो ये कहते हैं कि लीगल के साथ साथ मोरल एजुकेशन भी उसकी बड़ी आवश्यकता, और उस पर देख रहे हैं कि आप जितनी राजनीतिक पार्टियां हैं वो किस तरीके की बातों को यहां पर कह रही हैं। सर आपका कमेंट। देखिए, बिल्कुल सही है, मैं इस बात से सहमत हूं कि मुख्यमंत्री ने बहुत अच्छी बात कही कि लीगल हो या कोई भी एजुकेशन हो, उसके साथ साथ मोरल एजुकेशन बहुत जरूरी है। और आप यदि देखेंगे कुछ सालों पहले तक जो है हमारी एजुकेशन सिस्टम में मोरल एजुकेशन बड़ा अनिवार्य सा विषय होता था और उसका पूरा एक पीरियड होता था, सिखाया जाता था। मैंने खुद भी उसे अटेंड किया है रेगुलर, मैं भी उसको पढ़ के आया हूं, तो मुझे लगता है एक बहुत अच्छी बात है। रही बात जो दूसरा विषय इस समय तात्कालिक पैदा हुआ है कि मुख्यमंत्री के बयान से, तो मैंने चूंकि पूरा बयान नहीं सुना है, लेकिन यदि लड़कियों को लेकर के, तो हमारी भारतीय संस्कृति यह कहती है कि महिला जो भी है, लड़की है, वो हमारे यहां देवी मानी गई है, और देवी के लिए हम कभी भी किसी भी तरह से गलती से भी कोई ऐसा कमेंट ना करें जो उसको आहत करने वाला हो या समाज को आहत करने वाला हो या किसी भी चीजों से लेकर के हो। इसलिए अच्छा है कि हम उच्च मानदंडों का इस्तेमाल करें और छोटे शब्दों का इस्तेमाल ना करें। जी रेणु जी। देखिए, मैंने अभी अरविंद जी की बात के ऊपर भी पूर्ण विराम लगाने का प्रयास किया, यदि ये समझें, इस बात को समझ पाएं तो, परंतु ये बिल्कुल स्पष्ट बात है कि उन्होंने जिस संदर्भ में कहा उसके मायने जो थे उस मायने को मैंने आपको समझाने की बात कही है कि उन्होंने बेटियों के अधिकारों के हिसाब से बात कही। और रही बात आज का जो विषय है इस डिबेट का, मॉरल एजुकेशन, लीगल एजुकेशन एंड एनी अदर एजुकेशन, तो जब हम एक ह्यूमन बीइंग के नाते अगर हम इस दुनिया में काम करते हैं तो हमारे को हर पहलू, हर स्टेप इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब हम छोटी छोटी बेसिक बातों के अधिकारों की बात करते हैं तो हमें फर्ज की बात भी करनी चाहिए। इसी तरीके से अगर हम किसी नीड के ऊपर अधिकार की बात करते हैं तो उस नीड की सेफ्टी के ऊपर बात भी करनी चाहिए। जैसे हम बार बार जगह जगह पर कहते हैं कि पर्यावरण स्वच्छ होना चाहिए, ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रही हूं कि कैसे वाइस वर्सा दोनों बातों को गिना जाना चाहिए। अगर हम पर्यावरण की स्वच्छता, पर्यावरण रक्षा, पर्यावरण एटमॉस्फेयर साफ होना चाहिए, इन बातों को करते हैं तो उनको करेगा कौन? ये हमारी मॉरल साइंस ही बताती थी कि हमें एक वृक्ष लगाना चाहिए। हमारा इतिहास गवाह है इस बात का कि जब हम छोटे भी हुआ करते थे, हमसे पूर्वज भी जो थे उन लोगों ने भी इस बात के ऊपर जोर दिया था कि अपने पर्यावरण की सुरक्षा के लिए हमें एक पेड़ अवश्य लगाना चाहिए। परंतु क्या हमने इन पिछले 8, 10, 20 वर्षों में इस चीज के ऊपर अपना ध्यान आकर्षित किया, या हमने वो दायित्व निभाया, ये फर्ज निभाया, या केवल अधिकार मांगा कि पर्यावरण स्वच्छ हो? जगह जगह हमने कंक्रीट को लाके खड़ा कर दिया। अगर हमने कोई जगह रोड्स भी बनाए, घर भी बनाए, तो हमने वहां से हरियाली को हटाया, परंतु क्या हमने 4 पेड़ हटाने के बदले केवल मात्र 2 भी लगाए? तो ये हमारा फर्ज बनता है। सारी चीज हम गवर्नमेंट पे छोड़ देंगे और दूसरे के ऊपर आश्रित होंगे, दूसरे के कंधे पे सर रख के सांस लेने का प्रयास करेंगे, तो मुझे लगता है वो मॉरल एजुकेशन नहीं है। मॉरल एजुकेशन हर तरह से आपके अंदर
होनी चाहिए। जैसे मेरे छोटे भाई अरविंद ने बोला कि ये किताबों से नहीं पढ़ के आती है, संस्कारों से आती है, तो मुझे 100% उम्मीद है कि अरविंद के पूर्वज भी और मेरे पूर्वज भी एक ही बात पर जोर दिया करते थे कि हमें अगर पर्यावरण को स्वच्छ रखना है, अगर हमें आने वाली पीढ़ियों को अच्छी ऑक्सीजन देनी है, सांस लेने के लिए उनको वातावरण देना है, तो हमें इस तरह से हरियाली की ओर ध्यान देना होगा। इसी तरह के तरीके से बहुत सारी बातें आती हैं। हम बात करते हैं पानी जमीन में खत्म हो रहा है, क्या हमने कभी प्रयास किया कि हम केवल कहीं पर नल बह रहा है उसको बंद करने की कोशिश करें? क्या हमने ये मॉरल अपना दायित्व कहीं पर निभाया? तो बहुत सारी छोटी छोटी चीजें एकत्रित होकर, इस तरह की मॉरल बातें एकत्रित होकर एक बड़ी मॉरल साइंस बनती है जो हमारे जीवन पर जो है लागू होनी चाहिए और हमारा जीवन उससे यापन होना चाहिए। ठीक है, अरविंद भारद्वाज जी आपके पास भी मैं आऊंगा, लेकिन रवि जांगड़ा इस बीच हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं, उनसे भी जरा बातचीत कर लेते हैं। रवि, सबसे पहले तो ये बताएं कि तस्वीरें स्टेटमेंट दिया और आप जहां पे मौजूद हैं कैसे देखा जा रहा है, क्योंकि आसपास भी मैं आपके लोगों को देख पा रहा हूं। दरअसल मॉरल एजुकेशन लीगल एजुकेशन के साथ कितनी महत्वपूर्ण, कैसे इस पूरे स्टेटमेंट को देख पा रहे हैं? बहुत जल्दी से आपका कमेंट, लोगों से भी बातचीत कर ले बहुत शार्प में। हेमंत, बिल्कुल चंद मिनट पहले जो है सुबह के मुख्यमंत्री मनोहर लाल चरखी दादरी भी पहुंचे थे। तीन अहम नाम आपको था कि ना केवल पैरा लीगल जो है वो एजुकेशन दी जानी चाहिए बच्चों को, बल्कि कहीं ना कहीं संस्कारित शिक्षा भी दी जानी चाहिए, मॉरल एजुकेशन दी जानी चाहिए, और साथ ही साथ राष्ट्रवाद का इल्म भी बच्चों को होना चाहिए। तीन अहम नाम आपको बताएंगे, कांग्रेस के कौन कौन कर्णधार है ये आपको। लोग मेरे साथ, उनसे बात करूंगा मैं, आखिर किस मायने में लेते हैं। मैडम, जिस तरह से मुख्यमंत्री जी ने भी आह्वान किया है कि बच्चों को सुरेंद्र नागर और दी जानी चाहिए, साथ ही साथ राष्ट्रवाद की शिक्षा भी दी जानी चाहिए, भूलते जा रहे हैं, संस्कार भूलते जा रहे हैं, क्या कहेंगे इस बात को लेकर? मैं बिल्कुल इस बात में सहमत हूँ। आजकल बच्चों के अंदर मॉरल संस्कार बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। बच्चों को आजकल सारा दिन मोबाइल और टीवी और लैपटॉप के सिवाय कुछ नहीं पता। पहले लोगों के परिवार एकल नहीं थे, सब लोग ज्वाइंट फैमिलीज में रहते थे, तो उनको संस्कारों का पता था। आजकल जॉब की वजह से कह लो या वैसे कह लो, आजकल पेरेंट्स इकट्ठे नहीं रहते, फैमिली इकट्ठी नहीं रहती, एकल परिवार हो गए, उससे संस्कार खत्म होते जा रहे हैं और आज के बच्चों को नेशनलिटी की बहुत ज्यादा जरूरत है। मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ। क्या कहेंगे संस्कारों की बात? बिल्कुल, मैं भी इस बात से सहमत हूँ कि आज के बच्चों धीरे धीरे ये जो संस्कार है खत्म होते जा रहे हैं। और जो पहले हुआ करते थे बड़े बुजुर्ग जो कहानी सुनाया करते थे, सारी बात बताया करते थे, जैसे रामायण है, भगत सिंह है और चंद्रशेखर आजाद है, लाल बहादुर शास्त्री जी है, इनके बारे में बताया करते थे। लेकिन अब धीरे धीरे ये चीजें खत्म होती जा रही है और आगे आने वाले समय में अगर यही हाल रहा तो बिल्कुल ही हमारे जो पुराना जो हमारा समाज था, संस्कृति थी, वो खत्म होती जाएगी। लोग भूलते जा रहे हैं सर, कहीं ना कहीं संस्कारों की बात कही गई है। मुख्यमंत्री को आह्वान करते हैं कि रवि, मैं आपको रोक रहा हूं, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, आपके पास भी मैं वापस आऊंगा। इस चर्चा को यहीं से आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि ये जरूर कहा जा रहा है कि किताबों से नहीं आ सकती मॉरल एजुकेशन, तो फिर वो आएगी कैसे, इस पर चर्चा लगातार जारी। एक छोटा सा ब्रेक, फौरन वापस। बैठक बेनतीजा बैठक बेनतीजा प्रियंका गांधी का ਆਪਣੇ ਸੁਪਨੇ ਨੂੰ ਸਾਕਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਖੁੱਲੇ ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਬੇਖੌਫ ਉੱਡਣ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਸੁਨਹਿਰੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਹਾਸੇ ਠੱਠਿਆਂ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਇਹੀ ਹੈ ਅਸਲੀ ਆਜ਼ਾਦੀ। ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਸ ਦੇ ਇਸ ਖਾਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੰਡੀਅਨ ਨਿਊਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੱਕ ਖਾਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼, ਅੱਜ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ। 15 अगस्त वीरवार सवेरे 11 बजे, दोपहर 2 बजे ਅਤੇ ਰਾਤੀ 10 वजे, सिर्फ इंडियन न्यूज पंजाब ਤੇ। बाबूजी का बुढ़ापा हो या शीला की जवानी, दर्द किसी को भी हो सकता है। ये लो लैप्टिक रिलीफ एलआर टैबलेट। इसका क्विक रिलीफ फॉर्मूला दर्द से आपको दे तुरंत राहत। दर्द की क्या औकात जब लैप्टिक रिलीफ एलआर हो साथ। सर्दी, खांसी, जुकाम एक आम बात है, ऐसे में लीजिए 100% आयुर्वेदिक मुल्तानी कोका कफ सिरप, ताकि बदलते मौसम के साथ आप न बदलें। घर वो जहां आपका दिल लगे, जहां कोई प्यार करने वाला रोज आपका इंतजार करे। घर वो जहां आने वाली खुशियों की किलकारियां पहले से ही चारों तरफ गूंजने लगे और कल्पनाओं की कभी न मिटने वाली छाप दीवारों पे खिल उठे। सिग्नेचर ग्लोबल की अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम ने इन सब के सपनों को साकार किया, क्योंकि अपना घर तो अपना ही होता है। सिग्नेचर ग्लोबल की अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम में अपना घर बुक कराएं और प्रधानमंत्री आवास योजना में होम लोन पर 2,67,000 रुपए तक की सब्सिडी पाएं।
100% शुद्ध दूध से बना मुरली शुद्ध देसी घी। जमीनी मुद्दे और अहम सवालात। बंगाल की राजनीति जानते हैं, आज आप पर भी आरोप लग रहे हैं, मैं इस पर भी आऊंगा। चर्चाओं से जुड़े आम आदमी के हालात। चर्चा की भलाई के लिए रुकिए, आप पटकथा के लिखने के पीछे का कारण बताएं ना। शोरगुल के बीच सरोकार की बात। फिर कब सुधरेगा पाकिस्तान? देश का सवाल सिर्फ इंडिया न्यूज पर शाम 7 बजे। ओहो, सुन रही भाभी? मेरी भाभी जिब तक नया गैस मिल लीता है तू तय खाना बनाते टाइम हंसती है बस है। तो मेरी के केली के घर में गैस आई है, उज्ज्वला स्कीम ना घर घर गैस ले दी। और वो भी एक टाइम था जब गोश्ते लकड़ी केरोसिन के तेल की वजह से धुएं में जी सा निकला करता। वो तो भगवान भला करे मनोहर सरकार का, जिनने मिट्टी के तेल का किसी रोग सा काट दिया। पहले तो तेल भी ब्लैक में खरीद जा करते और स्टोव पाटन का अलग का खतरा रहा करता। जिब्बे तो मनोहर जी ने 1 अप्रैल 2017 तक घोषणा कर दी कि हरियाणा केरोसिन मुक्त प्रदेश है। हरियाणा के साथ साथ असली मुक्ति तो मेरी बर्गी लुगाइया की है। चलो किसी ने तो सोची मारे बारे में। यह बात है भाभी। मनोहर सरकार विकास आबाद। आपके बच्चों के आसपास हवा में जर्म्स कुछ इस तरह से होते हैं, लेकिन मॉनसून में इन जर्म्स की संख्या बहुत बढ़ जाती है। पर उनकी इम्यूनिटी अगर उतनी ही रहेगी तो बीमार तो पड़ेंगे ही। डाबर च्यवनप्राश NK सेल्स यानी नेचुरल किलर सेल्स को मॉड्यूलेट करके इम्यूनिटी को करता है डबल। तो इस मॉनसून डाबर च्यवनप्राश की डबल इम्यूनिटी। Chinar Fabrics, a stylish and fashionable, a complete menswear. Chinar Fabric. India's #1 institute, Vedanta IAS Academy. Coaching for UPSC, Civil Services, State PCS for 12th and graduation student. Vedanta IAS Academy. Contact number 9911 75 3333. प्रेम कैंसर एंड सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, दिल्ली से चंडीगढ़ GT बेल्ट का पहला व एकमात्र कैंसर हॉस्पिटल, भीषण स्वरूप कॉलोनी, पानीपत में। Hi, I'm Hrithik Roshan, wishing ITV Network all the very best for this amazing initiative called Save the Water campaign. Hi, this is Mrinal Thakur and all the very best for this lovely initiative ITV has started. I just want you guys to know that please save water. काफी कुछ ये तस्वीरें मौसम यानी और भी ज्यादा में शामिल और बीमारियों से बचने के लिए आपके बच्चे को चाहिए और भी ज्यादा इम्यूनिटी। डाबर च्यवनप्राश तो एक्शन लिया गया है। व्हाट्सएप पर 3 तलाक दिया था आरोपी पति को पुलिस ने अब गिरफ्तार कर लिया है। धीरे धीरे चीजें अब सामान्य होती नजर आ रही है। जिस तरह 3 तलाक को लेकर मुस्लिम महिलाओं का विरोध साफ तौर पर हमें देखा था, अब इस साल इस सत्र में लोकसभा राज्यसभा से 3 तलाक बिल पारित होने के बाद ये एक्शन लिया गया है। ये ऐसा पहला मामला है जो सामने आया है। अब बात मानसून की करते हैं। इस साल मानसून आफत बनकर बरसी है। देश के अधिकतर शहर बाढ़ में डूब गए हैं। सड़कें समंदर बन चुकी हैं। जिन सड़कों पर कभी गाड़ियां चलती थी आज वहां पर नाव चल रही है। बस ट्रक में शामिल हो गए। सुरेंद्र ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हरियाणा की पंचायत। तो हरियाणा की पंचायत में आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं लीगल एजुकेशन के साथ मॉरल एजुकेशन की, क्योंकि इसका जिक्र मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किया है। दरअसल इसके मायने क्या हो और अगर लीगल के साथ साथ मॉरल एजुकेशन इतनी आवश्यक है तो फिर इसको लागू कैसे किया जाए और कैसे लोगों के अंदर ये जो मॉरल एजुकेशन है आए, इसी पर चर्चा लगातार जारी है। सभी मेहमान हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अरविंद जी, आपके पास भी आ जाता हूं। आप ब्रेक पे जाने से पहले इस बात को कह रहे थे कि किताबों से नहीं आ सकती, ये हम लोगों को इंप्लीमेंट करना है और ये व्यवहारिक रूप में ही जब हम लोग समझेंगे तभी होगा। तो सवाल यह है कि फिर ये आएगा कैसे? लोगों के अंदर ये जो मॉरल एजुकेशन है, मॉरल वैल्यूज हैं, ये कैसे आएंगी? आपसे भी मैं ये समझना चाहूंगा। आयुष जी, मैंने ये कहा कि सिर्फ किताबों से नहीं आ सकता। ऐसा नहीं है कि कोशिश नहीं की जा सकती, किताबों से भी कोशिश की जा सकती है, परंतु सिर्फ किताबों से नहीं आ सकता। व्यवहारिकता में लाना ये बहुत जरूरी है। खास तौर पर जो हमारे युवाओं के, हमारे जो बच्चे हैं, उनके लिए जो रोल मॉडल होते हैं, हमारे जो रोल मॉडल है या तो हमारे फिल्म स्टार होते हैं या फिर पॉलिटिशियंस जो हैं या कोई बड़े स्पोर्ट्स पर्सन जो हैं,
अच्छे खिलाड़ी, जो फेमस खिलाड़ी हैं वो हैं। कहीं ना कहीं हर एक नौजवान, हर एक युवा, चाहे वो लड़का है लड़की है, वो सभी उनको अपना रोल मॉडल मानकर उनको फॉलो करने की कोशिश काफी कुछ ये तस्वीरें अपने बड़े लोग हैं, खासतौर पर फेमस जो पर्सनैलिटी हैं, पॉलिटिशियन हैं, फिल्मस्टार्स हैं, खिलाड़ी हैं, उन सबको अपने आचरण का ध्यान रखना चाहिए, अपने बोले हुए शब्दों, भाषा के मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए। कहीं ना कहीं उनको जो युवा पीढ़ी है वो फॉलो करती है। इसी तरह जो बड़े बुजुर्ग हैं घर में, उनकी जो भाषा है, हमारे यहाँ तक कि बड़े बुजुर्ग नहीं, मैंने तो देखा है कि नैतिक और हमने आपको दिखाया कि क्या भी इंसान सीखता है। जब खुद के घर में जब तो उससे बहुत इंसान का जो व्यवहार है, जो आचरण है, उसमें बहुत जब वो एक बेटी का बाप, एक पिता, तो इसलिए हमें अपने व्यवहार में सभी को सुधार लाना चाहिए। और कहीं ना कहीं जो मैंने पहले बात कही, मैंने कोई आरोप इसलिए नहीं लगाए खट्टर साहब पे कि वो मेरी एक विरोधी दल के नेता हैं या विरोधी दल से हैं, बल्कि जब 370 की बात आई थी हल्ले सब डूबे हुए हैं। ये तस्वीर देखिए, हैरान करने वाली ये तस्वीर है गुजरात की। हमारा सिर्फ ये कहना, हम यहाँ पर वक्त एक छोटे से ब्रेक, इसके लिए कोई सजा होगी, पर खट्टर साहब से जो हुआ है उसके लिए उन्हें माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि जो शब्द, जिन शब्दों का प्रयोग उन्होंने किया वो गलत है। मैं उदाहरण दूंगा, जैसे अभी उत्तर प्रदेश के विधायक है विक्रम सैनी, उन्होंने भी एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि अपने भाजपा कार्यकर्ताओं के लिए उन्होंने कहा कि जिनकी शादी नहीं हुई है वो जाकर कश्मीर में प्लॉट खरीद लें, क्योंकि वहां की लड़कियां बहुत सुंदर होती हैं, वहां आपकी शादी हो जाएगी। तो इसका क्या अर्थ था? हम कश्मीर को अपने साथ, हमारी जो केंद्र की बाढ़ग्रस्त इलाकों का आप गोई से कि नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार है वो बड़े प्रयास कर रही है 370 के बाद कि किसी तरह कश्मीर के लोगों को मुख्य धारा के साथ, पूरे हिंदुस्तान के साथ जोड़ सके। और एक मुख्यमंत्री, एक विधायक या और कोई बड़े स्तर का कोई नेता इतने हल्के शब्द अगर बोले कि आप बिहार से लड़की लाने की जरूरत नहीं है, आप कश्मीर से लड़की ला सकते हैं, ये इन बातों का क्या अर्थ है? तो ये समाज में, एक सभ्य समाज में एक अच्छी बात नहीं है। और फिर इतना बड़ा जो प्रयास, इस देश का सामूहिक प्रयास जो हो रहा है, जिसमें आम आदमी से लेकर लगभग सभी राजनीतिक दल एक खड़े हुए, आप उस प्रयास को पलीता लगाने का काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं जो हमारे मन को जो इकट्ठा किया जा रहा है, पास लाया जा रहा है, आप उन मनों में दूरी पैदा करने का काम कर रहे हैं। कश्मीर के जो लोग हैं, कश्मीर के जो बेटियां हैं, वो क्या सोचेंगे हमारे बारे में, हरियाणा के बारे में, कि हरियाणा का मुख्यमंत्री क्या बोल रहा है? नैतिकता पे बात चल रही है, नैतिकता पे बात चल रही है। मैंने आपको बेस बता दिया था कि आपने उनकी बात को गलत तरीके से लिया, और आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस बात का स्पष्टीकरण भी दिया है कि मेरे शब्दों को, उन्होंने कहा कि मेरे शब्दों को गलत लिया गया। गलती आपसे भी हो सकती है, मुझसे भी, बिल्कुल किसी से भी हो सकती है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने शब्दों का स्पष्टीकरण दिया है कि उन्होंने किस संदर्भ में क्या बात कही थी। बहरहाल हम बात कर रहे हैं नैतिक शिक्षा के ऊपर, तो मैं एक शब्द जरूर बोलना चाहूंगी, आयुष में एक बात जरूर बोलना चाहूंगी, गलती भी जो समय में नैतिक शिक्षा और लीगल एजुकेशन में जो डिफरेंस आया है वो मेन क्या था? अगर हम आज देखें, और फिर गलती जो भी नहीं महिला और सबसे बड़ी 40 वर्ष की उम्र की है या 45 वर्ष की उम्र की है, खट्टर साहब को नोटिस जारी नहीं होता, मॉरल ड्यूटीज है या उसकी मॉरल वैल्यूज है। अरविंद जी, आप प्रयास करें अच्छी बात को भी सुनने का। जो महिला आज जो महिलाएं 35-40 वर्ष की उम्र की है, उनकी जो मॉरल सोच है, उनकी जो मॉरल ड्यूटीज है, उनकी जो मॉरल एक्शंस है, उनमें, और जो आज 20, 22, 25 साल की लड़की जब विवाहित होती है, उसकी मॉरल ड्यूटीज में बड़ा डिफरेंस आया। हमें प्रयास करना चाहिए, जो अरविंद भाई ने कहा कि हमें अपनी किताबों के बदले हमें व्यवहार में अपना प्रयास करना चाहिए। तो मुझे ध्यान बहुत जल्दी खत्म करें सर। देखिए अरविंद जी, फिर एक दिन इसी पर चर्चा कर लेंगे, हम इस बयान पे ही कर लेंगे। थोड़ा सा मॉरल एजुकेशन पे रहते हैं। और बात है, मॉरल एजुकेशन, आपके एक मंत्री के ऊपर बूथ कैप्चरिंग का मुकदमा दर्ज हो गया। देखिए कहां से विषय, अरविंद आज आप विषय से क्यों भटक रहे हैं? मैंने यही कहा था आप एक अच्छे कि जो वक्ता बड़े लोग हैं उन्हें विषय से मत भटकिए। आज हम बच्चों को अभी आपने कहा कि मॉरल ड्यूटीज का जो एक आइकॉन होता है वो एक नेता अभिनेता होता है, तो आप भी कुछ लोगों के आइकॉन बने और आप बने होंगे। आप उस चीज के ऊपर ध्यान दें कि अगर हम कोई गलती करते हैं या अगर हम कोई चीज नहीं सीख पाते तो हम उस चीज को बच्चों को कैसे बताएं, उस चीज के ऊपर आप थोड़ा सा ध्यान बोलने का नहीं हुआ।
जितना आपका उनकी सफाई देने को बिल्कुल मैंने कोई मतलब सफाई आप नहीं उनकी देखिए, अगर कोई बात गलत है, अगर आपने किसी बात को गलत प्रयास किया समझने का, ठीक है अरविंद जी, ठीक है, मैं बिल्कुल नहीं कह सकती। आपने गलत बात को गलत विषय कहना है। ठीक है अरविंद जी, अब थोड़ा सा इससे बाहर आ जाते हैं। ठीक है, अब थोड़ा मॉरल एजुकेशन पे ही रहते हैं। मुझे लग रहा है कि मुख्यमंत्री, ठीक है, मुख्यमंत्री से थोड़ा सा बाहर आ जाते हैं। ठीक है, ठीक है, देखिए मुझे लगता है, ठीक है, फिर ऐसे बहुत सारे स्टेटमेंट अभी रेणु जी निकालेंगे, अभी रेणु जी भी फिर ऐसे स्टेटमेंट निकालने लगेंगे बहुत सारे तमाम नेताओं के। हाँ ठीक है, ठीक है, रणबीर लोहान जी, ठीक है, कुल मिलाकर विषय ये होना चाहिए कि बेटियों की सुरक्षा, बेटियों की असमत, बेटियों की इज्जत, बेटियों के व्यवहार के बारे में हम सबको एक अच्छी भावना से बात करनी चाहिए। हमें एक अच्छी भावना से, अरे ठीक है, ठीक है, ठीक है, अरविंद रणबीर लोहान जी, क्योंकि मैंने अगर फिर पिछली बातें गिनवाना शुरू कर दिया तो अच्छा नहीं होगा, डिबेट का विषय बदल जाएगा। ठीक है, इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं, आरोप प्रत्यारोप में ना रहे थोड़ा सा। कहाँ ठीक कमी है, आज मॉरल ड्यूटीज हमारी क्या है, अब हम बच्चों को किस तरह से मॉरल ड्यूटीज की समझाएंगे। ठीक है, ठीक है लोहान जी, ठीक है रणबीर लोहान जी, मुझे ऐसे लगता है रणबीर लोहान जी, बच्चों को किस तरह से मॉरल ड्यूटीज की ओर आकर्षित, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। अगर आपको लगता है कि किसी की बात आपको ठीक नहीं लगी तो आप कम से कम एक ऐसे अच्छे आइकॉन बने ताकि हमारी डिबेट को जो आने वाली पीढ़ी, आने वाले लोहान जी, ठीक है, थोड़ा आरोप प्रत्यारोप से बाहर आ जाते हैं। ये बताएं कि अगर किताब से नहीं हो सकता, पढ़ के नहीं आ सकता और इसको ये कहा जा रहा है कि हमको इसको व्यवहारिकता में लाना है, तो दरअसल कमी कहां रह जा रही है और कैसे ये जो मॉरल एजुकेशन है या ये जो मॉरलिटी है लोगों के अंदर आ सकती है? थोड़ा इस विषय पर भी बोलें, आरोप प्रत्यारोप से थोड़ा सा बाहर रहें। आयुष जी, मैं भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे चीफ मिनिस्टर जी हैं और मेरी जो बहन बैठी हैं रेणु जी, मैं इन सब से आग्रह करूंगा कि हमारे जो पार्टी के नेता हैं अभय सिंह चौटाला जी, उन्होंने विधानसभा में भी और मौखिक रूप से भी बहुत बार नशे के बारे में बहुत बार इन्होंने मुद्दा उठाया है कि भारतीय जनता पार्टी सरकार आने से पहले हमारे हरियाणा के अंदर नशा नहीं था, केवल मात्र पंजाब के साथ लगती बेल्ट में नशा था। आज पूरे हरियाणा के अंदर नशा चला गया, जिससे बच्चे अपने माँ की और पिता की इज्जत नहीं करते। क्या ये मॉरल एजुकेशन नहीं है? मैं आयुष जी कहना चाहूंगा कि सबसे पहले तो नशा एक ऐसी जड़ है, अगर इसी के ऊपर कुठाराघात किया जाए, इसी के ऊपर चीफ मिनिस्टर जी काम कर ले तो हमारा हरियाणा बच जाएगा और मॉरल एजुकेशन भी साथ ही साथ अपने आप आ जाएगी कि बच्चा नशे की तरफ भागेगा नहीं और अपने माँ बाप की इज्जत शुरू कर देगा। और ये मॉरल एजुकेशन की तरफ पहले हरियाणा में मॉरल एजुकेशन ज्यादा थी, अब बिल्कुल कम हो गई, लो हो गई। ठीक है, एक बहुत जल्दी से जवाब लेते हो, उसके बाद अजय जी मैं आपके पास आ रहा हूं। ठीक है, बहुत जल्दी से, ठीक है, खत्म करके बलात्कार की घटनाएं कम हो जाएंगी। देखिए रेणु जी जल्दी से, बहुत शार्प में, मेरे इंडियन नेशनल लोकदल के भाई बहुत मॉरल एजुकेशन की बात कर रहे हैं और ये भी हमें ज्ञान दे रहे हैं कि परिवारों से आती है, बड़ों से आती है। तो मुझे पता नहीं, समझ नहीं आ रहा पीछे की, अगर 2-4-6 महीने पीछे मुड़कर भी अगर देखें तो आपकी पार्टी के परिवार से क्या मॉरल एजुकेशन आई, दादा की तरफ से, दादी की तरफ से और पोतों की तरफ से। तो उस मॉरल एजुकेशन को अगर हम संस्कारों की बात करेंगे या आप दूसरे पर उंगली उठाएंगे तो वो मॉरल एजुकेशन वहीं पर खत्म हो जाती है। इसलिए मुझे लगता है कि आज जो मॉरल एजुकेशन की, एक सेकेंड, अब आप सुनिए, आपने बात कही तो आप सुनिए। आज मुझे लगता है जो इस इंडिया न्यूज ने जो डिबेट रखी है कि मॉरल एजुकेशन पहले किताबों में हुआ करती थी और परिवार के संस्कारों में हुआ करती थी, वो कहां पर छिन भिन हो गई, वो कहां खो गई, वो कहां धुंधली हो गई। उस चीज को कैसे उजागर किया जाए, बाहर निकाला जाए, ताकि हमारे बच्चे किताबों से कुछ क्वेश्चन आंसर ऐसे पढ़े जिनको वो अपने परिवार में डिस्कस करे। अभी हम जो जनता के व्यूज ले रहे थे, मेरी एक बहन ने कहा कि आज बच्चे परिवार में इज्जत नहीं करते हैं, मोबाइल पे लगे रहते हैं, लैपटॉप पे लगे रहते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि हम सारी महिलाएं अपने काम में व्यस्त हैं, माताएं सारी व्यस्त हैं, पिता के पास समय नहीं, वो कहते हैं कि हम कमाने के लिए निकले हैं और दादा दादी को कोई रखना नहीं चाहता। देखिए आयुष, ये बड़ा आजकल एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन गया है कि कोई भी
ज्वाइंट फैमिली आजकल पसंद नहीं करता था। हम लोग, याद है मुझे, छोटे हुआ करते थे, आप भी जब छोटे होंगे तो अपने दादा दादी के संरक्षण में रहे होंगे। अगर माता कहीं 1-2 घंटे मार्केट इधर उधर रिश्तेदारी में गई तो आपके पास दादा दादी थे उस समय बातचीत करने के लिए, कुछ कहानियां सुनाने के लिए, कुछ शिवाजी मराठा की बातें, कुछ रानी झांसी की बातें, इस तरह की बातें चर्चाएं चलती थी। तो आज वो चीज खत्म हो गई। तो वो चीज आज कहां से मिल रही है? किताबों से। किताबों से अगर हम बात करें तो किसी बच्चे का ध्यान जाता है इस चीज को पढ़ने में तो वो पढ़ता है, और अगर नहीं जाता ध्यान तो वो अपने तरीके से पढ़ाई करता है। इसीलिए तो हम लोग चर्चा कर रहे हैं थोड़ा सा ठीक है। जो डिफरेंस अजय जी देखिए, ये बड़ा हम महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये तो हम लोग जान रहे हैं, ये तो हम लोग जान रहे हैं कि मॉरल एजुकेशन कम होती जा रही है, उसका जो परिणाम है वो भी दिख रहा है। लेकिन सवाल ये है कि जब हम लोग मॉरल एजुकेशन की बात कर रहे हैं और ये कॉज जान रहे हैं कि ये खत्म हो रहे हैं, तो फिर इसको कैसे सुधारा जाए? और दूसरी चीज जो बार बार मुख्यमंत्री ये कह रहे थे कि लीगल के साथ मॉरल भी जरूरी है, और मॉरल एजुकेशन होगी तभी लोगों के अंदर राष्ट्रवाद और ये सारी चीजों का भी जो उदय है वो देखने को मिलेगा। इस स्टेटमेंट को भी फिर आप कैसे देखेंगे अजय जी? थोड़ा इस चीज को भी समझाते चलें। देखिए, मैं इस बात से सहमत हूं कि लीगल हो या कोई भी एजुकेशन हो, टेक्निकल हो या दूसरी कोई भी एजुकेशन हो, हर एजुकेशन के साथ में मोरल इन्वॉल्व है, और बगैर मोरल के कोई एजुकेशन कंप्लीट ही नहीं होती है। हमारे घर में भी हमारे जो होते हैं, हम बचपन में पैदा होने से लेके सदैव हमें संस्कार दिए जाते हैं, दूसरी चीज दी जाती है। हर समय हमारे कभी माता डांटती हैं, कभी पिता डांटते हैं, कभी भाई डांटता है, बहन डांटते हैं और समझाते हैं नहीं नहीं ये सभ्यता के खिलाफ है, ये इसके खिलाफ है, ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए। हमारे माता पिता के दोस्त हमें डांटते हैं। तो ये चीजें करके ये प्रोसेस एक सिर्फ किताब से नहीं आएगा। इसके लिए हमें पूरा एक समाज, एक पर्यावरण, एक पूरे बृहद स्तर पर निर्मित करना पड़ेगा। देखिए, हमें पर्यावरण भी नैतिक शिक्षा सिखाता है, प्रकृति भी नैतिक शिक्षा सिखाती है, तमाम सारी और चीजें जैसे, और जो बुराइयां समाज में आ गई हैं उन सबसे दूर हटना भी नैतिक शिक्षा है। तो इन सब चीजों को हमें अडॉप्ट करने की जरूरत है। इसके साथ साथ हमें जो अब राष्ट्रवाद की बात आती है, राष्ट्रवाद ये नहीं होता है कि मैं कह दूं कि मैं राष्ट्रवादी हूं और राष्ट्रवादी हो गया। राष्ट्रवाद वो है कि हमारे देश की आजादी के लिए, हमारे देश को बनाने के लिए, हमारे देश को खड़ा करने के लिए किन किन लोगों ने संघर्ष किया है, कैसे किया है, किन परिस्थितियों में किया है, हम उनकी बुराई करते रहें तो इससे राष्ट्रवाद नहीं होगा। राष्ट्रवाद वो होता है कि हम हर व्यक्ति की, हर पुराने अपने पुरोधा की पुरानी अच्छी चीजें ग्रहण करें, और जो उनकी कमियां रह गई थी उनसे हम सीखें, ना कि उनकी बुराई करें। तो हमें अच्छा ये है, जब हम अपने बुजुर्गों की, पुराने जो मर गए हैं, दुनिया में नहीं है, उनकी बुराई करेंगे तो नैतिक शिक्षा कहां से आएगी? वेद कहता है कि जिस वक्त, उसका मैं पूरा हिंदी में बता रहा हूं, कि जब व्यक्ति मर जाता है तो उसके बाद में उसकी किसी भी चीज पर कोई भी बुरा जो है चित्रण नहीं करना चाहिए। लेकिन हमारे यहां आज की डेट में एक बिल्कुल वो चल पड़ी है लहर कि हर चीज पे बुराई करिए जो इस दुनिया में नहीं है, जो अपना पक्ष रखने के लिए आज मौजूद नहीं है, उसके लिए हम जाने क्या क्या बोलते हैं। तो ये संस्कार नहीं है। संस्कार ये है, हम सबको अच्छा सिखाएं, अच्छा खुद बने, दूसरे को बनने के लिए प्रेरित करें, और दूसरी जो अच्छी चीजें हम में हैं वो उनमें बांटें, उनकी अच्छी चीजें हम ग्रहण करें, जो कमियां रह गई हैं उनसे हम कैसे बचेंगे उसके लिए प्रयास करें। ये एक होने लगेगा तो मुझे लगता है ये प्रोसेस है, ये किताबों से नहीं आता है, बिल्कुल ये सीखने से आता है, सिखाने से आता है, उसके लिए प्रयास करने से आता है। तो इस चीज पे हमें केंद्रित करना पड़ेगा। जी आइए, ठीक है। रवि आपके पास आ जाता हूं। रवि, आपके साथ कुछ और लोग भी मौजूद हैं, जरा उनसे भी जल्दी से आप बात कर लें, और इसके अलावा मुख्यमंत्री के स्टेटमेंट को वहां पे जो जनता है वो कैसे देख रही है? जी बिल्कुल, चर्चा यही थी कि किस तरह से संस्कार आए। अगर किताबी ज्ञान के अलावा संस्कार कहां से मिल सकते हैं? मैडम, एक बार फिर से आपसे बात करूंगा, किताबी ज्ञान के अलावा संस्कार कहां से आ सकते हैं? परिवार, स्कूल या सोसाइटी से? परिवार से भी बहुत ज़रूरी है बच्चों को संस्कार मिलना, और आजकल स्कूलों में भी ये कंपल्सरी होना चाहिए कि बच्चों को राष्ट्रवाद के बारे में बहुत कुछ सिखाने की ज़रूरत है। और इसके लिए स्पेशल एक क्लास लगनी चाहिए अलग से, जिसमें बच्चों को देश के शहीदों के लिए, देशभक्तों के लिए, सबके लिए प्रॉपर कहानियाँ सुनाई जाएं कि पहले हमारे देश के शहीदों ने देश के लिए अपनी कुर्बानियाँ कैसे दी हैं। आजकल के बच्चों को सिवाय टीवी मोबाइल के कुछ नहीं पता।
चलिए सर, आप क्या कहेंगे, जिस तरह से लगातार वही चर्चा है कि बच्चे संस्कार विहीन होते जा रहे हैं, आपको लगता है कि संस्कार कैसे आ सकते हैं बच्चों में, कैसे शिक्षा दी जा सकती है? महज किताबी ज्ञान पर्याप्त होगा या फिर उनको जो है सोसाइटी की तरफ से, घर की तरफ से, परिवार की तरफ से शिक्षा दी जाएगी? हाँ जी, बिल्कुल परिवार की तरफ से शिक्षा देना ही जरूरी है, क्योंकि पहली शिक्षा हमेशा परिवार से ही मिलती है तथा उसके साथ साथ स्कूल में एक अलग से क्लास लगाई जाए, इसके लिए अलग से एक पीरियड बनाना चाहिए स्कूल में। और इसी के साथ साथ सोसाइटी के जिस हिसाब से अपना जो माहौल है घर का, परिवार का, समाज का, उसमें ये माहौल बने कि सबको एक तरह से संस्कार, संस्कृति की इस तरह की भाषा के साथ ही सबको जोड़ा जाए। नहीं, आम पब्लिक का भी यही मानना, लोगों का यही मानना है कि जिस तरह से, क्योंकि परिवार को सामाजिक सद्गुणों की प्रथम पाठशाला माना जाता है, और जब परिवार में संस्कार लोगों को मिलेंगे तो निश्चित तौर पर बच्चों को, अगर और हमने आपको दिखाया कि क्या हालात है, संस्कारी भी होंगे, समाज के बारे में सोचेंगे, राष्ट्र के बारे में सोचेंगे। और कुछ इसी तरह का आह्वान सूबे के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के द्वारा न केवल सोनीपत में बल्कि चरखी दादरी में भी किया गया था। युवाओं का आह्वान किया गया था कि युवा अगर संस्कारित होंगे तो पथभ्रष्ट नहीं होंगे, बड़े लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। तो कहीं की बात वही घूम फिर महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश परिवार को सोचना होगा, समाज को सोचना होगा। स्कूली शिक्षा के साथ साथ कहीं न कहीं परिवार की भी जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों को संस्कारित करे, संस्कार दें, ताकि अच्छे नागरिक भी बन सके, दूसरों का मान सम्मान भी कर सके। जब संस्कार होंगे, राष्ट्रवाद की भावना भी पनपेगी। शहीदों की जीवनियों की जहां तक बात है, राष्ट्रवाद की जहां तक बात है, जब तक उनको बताया नहीं जाएगा, व्यवहार में नहीं लाया जाएगा, तब तक वो बच्चे शायद नहीं सोच सकते हैं, क्योंकि बच्चे मिट्टी के घड़े के समान होते हैं। जिस आकार में उनको ढाला जाता है उसी आकार में वो ढल जाते हैं। केरल में बाढ़ और बारिश, अभी आज ये चर्चा करने के लिए बैठे भी हैं और मुख्यमंत्री के इसलिए इस स्टेटमेंट को हम लोगों ने कोट भी किया, असल इसके मायने क्या समझे जाएं। बहुत शुक्रिया रवि हमारे साथ जुड़ने के लिए, जनता के इस व्यूज को हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए भी आपका बहुत शुक्रिया। बहुत जल्दी से अरविंद जी आपके पास आ जाता हूं, फाइनल कमेंट की ओर बढ़ते हैं। देखिए, ये बात भी मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि लीगल के साथ मॉरल एजुकेशन, ये भी कह रहे हैं कि मॉरल एजुकेशन नहीं होने की वजह से ही राष्ट्रवाद की भी जो शिक्षा उसमें कमी देखने को मिल रही है। इस स्टेटमेंट को कैसे देखो, समझ पा रहे हैं अरविंद जी? आयुष जी, राष्ट्रवाद जो है वो सिर्फ पाकिस्तान को गाली दे देने से नहीं होता है। जो अजय शुक्ला जी जो कह रहे थे, बिल्कुल सही बात कह रहे थे। राष्ट्रवाद के लिए जरूरत है कि हम अपने देश में जहां भी जिस फील्ड में है, चाहे कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई राजनेता है या कोई लेखक है, कुछ और काम जो भी हम करते हैं उसको हम अच्छे से करें, और ताकि हम देश की तरक्की में योगदान दे सके, देश के लोगों से प्यार करें, उनका सम्मान करें, चाहे वो महिलाएं हों, पुरुष हों या किसी भी प्रदेश के रहने वाले लोग हों, और अपने देश की अखंडता, एकता और अपने देश की जो आर्थिक विकास जो है उसमें अपना योगदान निभाएं। ये भी एक राष्ट्रवाद है। तो नैतिक जो शिक्षा की बात है, राष्ट्रवाद की बात है, ये एक अच्छी बात है, हम सबको सीखना चाहिए। नई पीढ़ी जो हमारी नौजवान हैं, बच्चे हैं, उनमें ये भाव राष्ट्रवाद के और नैतिकता के आने चाहिए, और ये जरूरी भी है। और पहले से ही हमारे तो एजुकेशन में, क्योंकि हम खुद जब पढ़ते थे स्कूल में, तब भी हमारी नैतिक शिक्षा के चैप्टर्स हमारे हुआ करते थे। तो ऐसा नहीं है कि कोई नया सरकार लेके आ रही है, तो पहले से ही रहे हैं, और अगर इस पर ध्यान देती है तो अच्छी बात है। मेरा तो एक और सुझाव है कि अपनी पार्टी में भी इस तरह के सेमिनार खट्टर साहब करवाएं। कुछ कमियां उनकी अपनी पार्टी में भी हैं नैतिकता को लेकर, पहले उनको भी सुधारें, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। रणबीर लोहान जी, यही सवाल मेरा आपसे भी, राष्ट्रवाद में भी कमी आती जा रही है नैतिक शिक्षा की कमी होने की वजह से, इस स्टेटमेंट के मायने आपने क्या समझे? आयुष जी, केवल मात्र स्टेटमेंट देने से ना तो राष्ट्रवाद और ना मॉरल एजुकेशन आएगी, इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। और आयुष जी, काम जब तक धरातल पे नहीं होगा तब तक हमारे बच्चे भटकेंगे ही भटकेंगे। केवल मात्र राजनीति करना, वो भी इलेक्शन टाइम पे करना, ये अच्छी बात नहीं है। एक ऐसे ओहदे पे बैठ के जो पूरे हरियाणा के चीफ मिनिस्टर है, न कि केवल मात्र भारतीय जनता पार्टी के, पूरे हरियाणा के चीफ मिनिस्टर होने के नाते किसी भी तरह की कोई गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट देना और राजनीति करना, ये हरियाणा के नौजवान भाइयों के लिए छलावा है, छल कपट है। इस तरह की स्टेटमेंट चीफ मिनिस्टर जी ने नहीं देनी चाहिए। और केवल मात्र मैं तो ये कहना चाहूंगा कि भ्रष्टाचार पे काम कर ले और नशे पे काम कर ले, नशे पे रोकथाम कर ले, ये बहुत बड़ा मॉरल एजुकेशन है। अगर इन दो चीजों पे भी काम कर लेंगे तो पूरे हरियाणा के अंदर फिर से हरियाली आएगी और दूध दही का खाड़ा, देशों में देश हरियाणा कहलाएगा। मैं तो आपके माध्यम से हरियाणा कि जनप्रतिनिधि इंडियन नेशनल लोकदल का प्रवक्ता होने के नाते आपसे हाथ जोड़ के ये विनती करना चाहूंगा
कि हरियाणा के अंदर खुशहाली अगर आप लोग लेके आना चाहोगे तो नशे पे और भ्रष्टाचार पे चोट करें। आप देखोगे हरियाणा के अंदर इन्होंने लीगल तरीके से जो भी शराब के ठेके दे रखे हैं उनसे हट करके गांव में खुर्दे खोल दिए। ठीक है अपने रेणु जी, देखिए एक सवाल अर्जुन जी ने उठाया कि देखिए राष्ट्रवाद का मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान को आप गाली दें। राष्ट्रवाद का मतलब ये है कि राष्ट्र से संबंधित जितने भी मुद्दे हैं उसकी एजुकेशन और उसको लेकर के जो तत्परता है, जो गंभीरता है, वो लोगों के अंदर होनी चाहिए। मैं चाहूंगा इस बात का जवाब देते चले फाइनल कमेंट। आयुष, आप ये देखें, अब ये बात जो है ना पॉलिटिकल की बात की तरफ मोटिवेट हो गई, पर मैं सिर्फ इतना कहूंगी कि अगर हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो अपने राष्ट्र के हित में जो बात हो, इंटरनल मैटर्स कैसे भी हों, परंतु अपने राष्ट्र का जहां हित हो हमें वहां बाहर बात नहीं उठानी चाहिए। परंतु विपक्ष जिंदगी भर यही करता रहा। अगर मोदी जी ने कोई अच्छा कदम उठाया तो कैसे उस कदम को तोड़ना है, कैसे उस कदम की जो है निंदा करनी है, चाहे भले ही दुनिया भर में अपनी जिल्लत हो जाए, परंतु मोदी जी को नीचा दिखाने के लिए कुछ भी बोलना है। तो ये राष्ट्रवाद की यहाँ की भाषाएं हैं। देखिए एक मिनट आप सुनिए, अब तो इन चीजों को मैं आपको नहीं बोल रही हूँ। अरविंद जी बहुत समझदार है। मैं राष्ट्र, जब एक बड़े लेवल पे बात हो रही है, जब बड़े मुद्दे की बात हो रही है, राष्ट्रवाद की बात हो रही है, तो ये एक बात चिंता का विषय है। तो अपने घर के अंदर हम कुछ भी करें, यही मॉरल ड्यूटीज, यही मॉरल शिक्षा हमने बचपन से सीखी। हमारे बुजुर्गों ने एक ही बात कही, बेटा घर की बात बाहर नहीं करनी। तो इसका क्या मतलब था? तब भी वही मॉरल ड्यूटी थी, और आज अगर तब भी वही मॉरल ड्यूटी थी, वही मॉरल शिक्षा थी, और आज राष्ट्र का अगर संबंध आता है तब भी वही शिक्षा काम आती है। देखिए आपको ध्यान हो, पहले क्या होता था, बुजुर्ग एक बात बोलते थे कि एक ने कही दूसरे ने मानी, राम कहे दोनों ही ज्ञानी। इस बात को एक शिक्षा के तौर पे लिया जाता था। पति पत्नी झगड़ते थे तो दादी दादा हमेशा ये कहते थे, अच्छा बेटा उसने कह दिया तो तुम मान लो, कल तुम कहोगी तो वो मानेगा। तो ऐसे करके बात को सुलट दिया जाता था। इतनी शिक्षा में सोच की शिक्षा में कमी आई, या माहौल ऐसा बनता गया कि आज अगर एक व्यक्ति बात करता है तो दूसरा उसको ईगो बना लेता है। जब ईगो बन जाती है तो ना आप राष्ट्रवाद याद रखते हैं, ना आप मॉरल ड्यूटीज याद रखते हैं, किसी तरह की आप बात को आप किसी भी वैल्यू को नहीं करते हैं, अगर आप मॉरल ड्यूटीज को भूल जाते हैं। रही बात ये कि अगर आप आज भी उन मॉरल ड्यूटीज को नहीं समझना चाहते, क्योंकि नीम का पत्ता आज से 50 साल पहले अगर हमें खिलाया गया था तब भी उतना ही कड़वा था और उसका वही इफेक्ट था। आज अगर हम अपने बच्चों को, पोतों को, नातों को खिलाएंगे तो भी उतना ही इफेक्टिव होगा, उतना ही कड़वा होगा। परंतु उस नीम के पत्ते को खाने की आवश्यकता आज दोबारा है, और हम उसको कैसे खिलाएंगे, इस चीज की ओर अग्रसर होने की ज्यादा जरूरत है। मुझे लगता है हम अपने आने वाली पीढ़ी के इस तरह की बातों के मेंटर्स ज्यादा बने, बनस्पत इसके कि चुनाव आ गए। अब मेरे भाई कह रहे थे चुनाव आ गए इसलिए नैतिक शिक्षा दे रहे हैं, क्या 4 महीनों में नैतिक शिक्षा हो जाएगी या 2 महीने? अरे मेरे भाई, आपको जो नैतिक शिक्षा के लिए कहा जा रहा है, यदि खट्टर जी ने आपको कहा कि नैतिक शिक्षा के लिए बढ़ो, अगर आप उसको अपनाओगे तो आपका फायदा है, उसमें खट्टर जी का कोई फायदा नहीं है। अगर आपको कहा जाएगा अच्छा मंजन करो तो आपके दांत सफेद होंगे, खट्टर जी के नहीं होंगे। तो इसलिए इस बात को समझना बहुत आवश्यक है कि आपको जो कहा जा रहा है उस चीज की ओर आगे बढ़े, ताकि समाज आगे बढ़े। मेरे पास समय नहीं है। ठीक है, आप सभी लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने अपना कीमती समय निकाला, आज इस हरियाणा की पंचायत का आप लोग हिस्सा बने। लेकिन अभी भी वही सवाल अहम बरकरार है, क्योंकि जो मॉरल एजुकेशन की बात हो रही है, दरअसल वो मॉरल एजुकेशन किस प्रकार की होनी चाहिए ये तो सब जानते हैं, लेकिन लोगों के अंदर वो मोरलिटी डेवलप कैसे हो, ये सवाल अभी भी बरकरार है। आज हरियाणा की पंचायत में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। आप सब ने मेरा राम राम।